رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله نحمده ونستعينه أعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف القرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أَإِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا ذَلِكَ رَجْعٌ بَعِيدٌ قَدْ عَلِمْنَا مَا تَنْقُصُ الْأَرْضُ مِنْهُمْ وَعِنْدَنَا كِتَابٌ حَفِيظٌ بَلْ كَذَّبُوا بِالْحَقِّ لَمَّا جَاءَهُمْ فَهُمْ فِي أَمْرٍ مَرِيجٍ أَفَلَمْ يَنْظُرُوا إِلَى السَّمَاءِ فَوْقَهُمْ كَيْفَ بَنَيْنَاهَا وَزَيَّنَّاهَا وَمَا لَهَا مِنْ فُرُوجٍ وَالْأَرْضَ مَدَدْنَاهَا وَأَلْقَيْنَا فِيهَا رَوَاسِيَ وَأَنْبَتْنَا فِيهَا مِنْ كُلِّ زَوْجٍ بَهِيجٍ تَبْصِرَةً وَذِكْرَى لِكُلِّ عَبْدٍ مُنِيبٍ ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع كل كذب الرسل فحق وعيد أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد وقال الله تبارك وتعالى في موضع آخر إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين إنما النسيء زيادة في الكفر إنما النسيء زيادة في الكفر يغل به الذين كفروا ويحلونه عاما ويحرمونه عاما ليواطئوا عدة ما حرم الله فيحلوا ما حرم الله زين لهم سوء أعمالهم والله لا يهدي القوم الكافرين. محترم حاضرین، تمام قسم کی تعریف و توصیف اللہ رب العالمین خالق کائنات کے لیے ہے جس نے ہماری آپ کی تخلیق فرمائی اور رشد و ہدایت کے لیے اللہ رب العالمین نے مختلف مواقع اور مختلف مواضع انسان کے لیے مقرر کیے ہیں. یہ اللہ رب العالمین نے جو ماہوں سال کے ایام بنائے ہیں اور دن و رات کا جو آنا جانا ہے، ان میں اللہ تعالیٰ نے کچھ اوقات کو ایسے مقرر کر رکھا ہے جو انسان کے لیے ہدایت کا زیادہ ذریعہ بنتے ہیں، جو انسان کی رہنمائی کا بہترین وقت قرار پاتے ہیں، جس سے جس وقت کو پا کر کے انسان اپنے آپ کو دنیا کا سب سے بڑا سعادت مند انسان بنا سکتا ہے. محترم سامعین اکرام، تو یہ اللہ تعالیٰ نے جو اوقات بنائے ہیں اور جو موسم یعنی موسم جو دیا ہے، تو مختلف مواسم جو موسم جو عبادتوں کے لیے ہیں،
ये क्यों बनाए हैं? इसका मकसद यही है कि हर इंसान वक्तन फ़ौक्तन अल्लाह रब्बुल आलमीन की नेमतों से मुस्तफ़ीद हो, अल्लाह रब्बुल आलमीन की तालीमात से ख़ुद को मुज़य्यन करे, अल्लाह रब्बुल आलमीन के फरामीन के मुताबिक ख़ुद को डाले, ये मतलूब है। अगर इन मौसमों से और इन मौके से और इन अमाकिन से अगर फ़ायदा ना उठाया जाए तो ज़ाहिर है तो इसका कोई फ़ायदा नहीं है और ना ही इसका कोई असर इंसानी ज़िंदगी पर हो सकता है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान करीम के अंदर इरशाद फरमाया, इन इद्दत शुहूर इंदल्लाह इतना अशर शहरन फ़ी किताबिल्लाह, कि अल्लाह रब्बुल आलमीन की किताब में यानी लौह महफूज में महीनों की गिनती कितनी है? कुल 12 है। इन इद्दत शुहूर इंदल्लाह इतना अशर शहरा, अल्लाह के नज़दीक महीनों की गिनती कितनी है? 12 है। मिन्हा अरबातुन हुरुम, और उनमें से 4 महीने हुरमत के हैं। ज़ालिका दीनुल क़य्यिम, अल्लाह ताला ने कहा कि ये मज़बूत दीन है। फ़ला तज़लिमू फ़ीहिन्ना अनफ़ुसकुम, तो अल्लाह ताला ने ये भी कहा कि तुम इन महीनों के अंदर, इन हुरमत वाले महीनों के अंदर अपने आप पर ज़ुल्म ना करो। फिर उसके बाद कहा, वक़ातिलुल मुश्रिकीन काफ़तन कमा युक़ातिलूनकुम काफ़ा, जैसे मुश्रिकीन एक जिस्मो जान होकर के तुमसे लड़ते हैं वैसे तुम सब मिल करके इकट्ठा होकर के उनका मुकाबला करो। फिर कहा, वअलमू अन्नल्लाह मअल मुत्तकीन, और जान लो कि अल्लाह रब्बुल आलमीन मुत्तकियों के साथ है, उन लोगों के साथ है जो अल्लाह रब्बुल आलमीन के फरामीन पर अमल करते हैं और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उन्हें जिन चीज़ों से बाज रखा है वो उनसे बाज रहते हैं। उसके बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा, इन्नमन नसीउ ज़ियादतुन फिल कुफ्र युगल्लु बिहिल लदीन कफरू व युहर्रिमूनहु आमा व युहिल्लूनहु आमा व युहर्रिमूनहु लियुवातिउ इद्दत मा हर्रमल्लाह, कि मुशरिकीन का एक तरीका ये भी होता है कि अल्लाह ताला ने जो हुरमत के महीने करार दिए हैं उनमें से वो कुछ को किसी साल हलाल कर लिया करते थे, फिर क्या करते थे, फिर बाद में जब अगला साल आता तो उसको कवर कर लिया करते थे। यानी अगर कोई हुरमत का महीना है, जैसे मिसाल के तौर पर मुहर्रम हुरमत का महीना है, वो किसी साल हलाल कर लिया और उसके बदले में सफ़र के महीने को हराम करार दे दिया। यानी अल्लाह ताला के अहकाम में, अल्लाह ताला के फरामीन में, अल्लाह रब्बुल आलमीन की हदूद में वो तब्दीली किया करते थे और अपनी मनचाही ज़िंदगी गुजारने के लिए वो जैसे चाहते दीन को तोड़ मरोड़ करके पेश किया करते थे। तो अल्लाह ताला ने कहा, इन्नमन नसीउ ज़ियादतुन फ़िल कुफ्र, कि ये जो महीनों को आगे पीछे करना है, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने वो महीने या वो मौके जो इंसान पर हराम करार दे दिया है, जिनको अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आपके लिए हुरमत वाला यानी मोहतरम बनाया है, उसकी मोहतरम को आप, उसके एहतराम को आप कबूल न करें और उसकी अजमत को आप तस्लीम न करें और उसके मुताबिक ज़िंदगी न गुजारें, तो जाहिर है ये इस्लामी तरीक़ा नहीं है। मोहतरम सामिन इकराम, तो ये जान लीजिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो इंसान को मुख्तलिफ मौके और ये जो हुरमत के महीने ये हैं, इसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा, फ़ला तज़लिमू फ़ीहिन्न अनफुसकुम, फ़ला तज़लिमू फ़ीहिन्न अनफुसकुम, कि आपको इस महीनों में जुल्म नहीं करना है, यानी इंसान को कोई भी गुनाह का इर्तिकाब नहीं करना है। वैसे तो 12 महीने अल्लाह ताला ने इंसान को गुनाहों से बाज रहने की दावत दी है और इसका हुक्म दिया है, लेकिन यहाँ खुसूसी हुक्म इस बात पर दलालत करता है कि हुरमत के महीनों में अगर कोई इंसान गुनाहों का इर्तिकाब करता है, मासियात का इर्तिकाब करता है, तो उसके गुनाह और बढ़ जाएंगे, उसके गुनाह बकिया महीनों के मुकाबले और बढ़ जाएंगे। इसी तरीके से इन्हीं हुरमत के महीनों में इंसान अगर कोई नेक अमल काम करता, नेक अमल अंजाम देता है, तो उस अमल का अज्र बकिया महीनों के मुकाबले और बढ़ जाएगा। उन्हीं महीने इसमें से एक महीना कौन सा है? ये ज़ुल्हिज्जा का महीना है। तो 4 महीने हुरमत के हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, सलातु मुतवालियातुन, कि 3 महीने ऐसे हैं जो पै दर पे हैं, एक के बाद एक। उनमें से कौन है? एक तो ज़िलकादा है, ज़िलहिज्जा है और मुहर्रम है, और चौथा महीना है रजब का महीना। इन 4 महीनों का अल्लाह ताला ने हुरमत वाला करार दिया है, तो जाहिर है हुरमत का, इसकी हुरमत का और इसके एहतराम का ये तकाजा है कि बंदे इन महीनों में खुसूसी तौर पर गुनाहों से इज्तिनाब करें और नेकियों की तरफ आगे बढ़ें, नेकियों को अंजाम दें, अल्लाह रब्बुल आलमीन के फरामीन की तरफ मुतवज्जे हो जाएं, ये मकसूद है। और इन महीनों को देने का एक मतलब ये भी है, इनको मोहतरम करार देने का एक मकसद ये भी है कि इंसान अपने आप की तरबियत करे। जैसे अल्लाह ताला ने साल भर में आपको रमज़ान का महीना दिया है कि इंसान अपने आप को उसमें ट्रेन करे और तकवा हासिल करे, ऐसे इन हुरमत वाले महीनों को भी दिया है ताकि इंसान इन महीनों को पा करके
یعنی صرف رمضان پر ہی اکتفا نہ کرے بلکہ سال بسال وقتاً فوقتاً وہ اپنا محاسبہ لیتا کرتا رہے اور اپنا جائزہ لیتا رہے کہ وہ اللہ رب العالمین کے فرامین پر کتنا عمل کر رہا ہے اور اللہ رب العالمین کے نواحی سے کتنا بچ رہا ہے. یہ مقصود ہے فلا تظلموا فیہن انفسکم. تو یہاں یہ نہیں ہے کہ منمانی زندگی جی جائے اور جیسے چاہا جائے ویسے تصرف کیا جائے, بلکہ اللہ رب العالمین نے اس بات کا خصوصی طور پر حکم دیا ہے کہ ان مہینوں میں اللہ رب العالمین کی نافرمانی سے بچنا ہے. تو انہی مہینوں میں سے یہ عظیم مہینہ ہے ذو الحجہ کا مہینہ, جسے ہم اور آپ ذو الحجہ کا مہینہ کہتے ہیں. تو یہ انہی مہینوں میں سے ہے, حرمت والے مہینوں میں سے ہے. پھر یہ کہ انہی حرمت والے مہینوں میں سے ایک تو یہ ذو الحجہ کی فضیلت یہ ہے کہ یہ حرمت والا مہینہ ہے. دوسری فضیلت یہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے اسی مہینے میں امت پر حج فرض کیا ہے. جو لوگ صاحب استطاعت ہیں, جو لوگ حج کرنا چاہتے ہیں, اللہ رب العالمین نے ان پر حج فرض کیا ہے. اسی طریقے سے اسی مہینے کی ایک فضیلت یہ ہے کہ اس کے 10 دن, شروع کے 10 ایام اللہ رب العالمین کے نزدیک سال کے سارے ایام سے زیدہ بہتر ہیں. یعنی ان 10 دنوں کی فضیلت, شوال کے ذی الحجہ کی یہ ابتدائی 10 دنوں کی فضیلت, یہ سال کے سارے ایام پر بھاری ہیں. ان کا اتنا بڑا مقام مرتبہ, یہاں تک کہ رمضان کے جو ایام ہیں, رمضان کے جو دن ہیں, اس پر بھی اس کی عظمت ہے. شیخ الاسلام ابن تیمیہ وغیرہ نے جو توجیہ کی ہے اس کے مطابق کہ ان ایام کی فضیلت اس قدر اتنی زیادہ بڑی ہوئی ہے کہ رمضان کے دنوں کی فضیلت بھی اس کے آگے مان پڑ جاتی ہے. تو اندازہ کیجئے کہ ان 10 دنوں کی فضیلت کس قدر ہے اور کتنا اہم ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا, ما من ایام العمل الصالح فیہا احب الی اللہ عز و جل. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ کوئی بھی سال کا کوئی بھی ایسا دن نہیں ہے جو ان 10 دنوں میں کیے گئے اعمال کے برابر ہو. یعنی آپ بقیہ دنوں میں کوئی عمل کریں تو وہ ان 10 دنوں میں کیے گئے اعمال کے برابر ہو ہی نہیں سکتا, اور نہ ہی اللہ رب العالمین کے نزدیک اتنا محبوب ہو سکتا ہے جتنا یہ ان 10 دنوں میں کیے گئے اعمال اللہ رب العالمین کے نزدیک محبوب ہیں. پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, فَأَكْثِرُوا فِيهِنَّ مِنَ التَّحْلِيلِ وَالتَّكْبِيرِ وَالتَّحْمِيدِ وَالتَّسْبِيحِ, کہ ان ایام میں آپ کو کثرت سے اللہ رب العالمین کی بڑائی بیان کرنی چاہیے, اللہ رب العالمین کی تکبیر کہنی چاہیے, لا حول ولا قوت الا باللہ لا الہ الا اللہ, اس طریقے کی دعاؤں کا ورد کرنا چاہیے, اللہ رب العالمین کی تسبیح بیان کرنی چاہیے. تو اللہ رب العالمین نے کثرت سے مطالبہ کیا ہے اور اس بات کا حکم دیا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے, اور لوگوں کو ابھارا ہے کہ ان ایام سے ہم اور آپ غافل نہ رہیں. یہ ایام واقعی ایک انسان کے لیے, ایک مومن بندے کے لیے بہت ہی سعادت مندی کا ذریعہ بن سکتے ہیں. یہ ایام آپ کی زندگی کے سب سے خوش نصیب ایام بھی ہو سکتے ہیں, یہ ایام آپ کی پوری زندگی بدل دینے والے بھی ہو سکتے ہیں. تو ان ایام کو, ان موقعوں کو غنیمت جانیں اور اپنی اصلاح کریں اور دوسروں کی اصلاح پر توجہ دیں. محترم سامعین اکرام, آج دھیرے دھیرے جو دین کا ہے, بے دینی کا گراف بڑھتا جا رہا ہے, لوگ دین سے دور ہوتے جا رہے ہیں, ایسے میں ضروری ہے کہ ان مواقع کو, ان مناسبات کو, ان اوقات کو بیان کیا جائے اور لوگوں کو اس بات کی ترغیب دی جائے کہ لوگ ان ایام کو جانیں, ان کی عظمت کو سمجھیں, اس کی طرف خود بھی متوجہ ہوں, دوسروں کو بھی متوجہ کریں. تو یہ مقصود ہے اللہ رب العالمین نے, یہ جو ایک تو یہ کہ اس مہینے میں اللہ تعالیٰ نے ایک عظیم جو شاعرہ ہے اسلام کا حج کو فرض کرا دیا, پھر یہ کہ اس مہینے کو حرمت والا قرار دیا, پھر یہ کہ اس مہینے کی جو ابتدائی جو 10 دن ہیں, ان 10 دنوں کی اللہ تعالیٰ نے قسم کھائی ہے. ظاہر ہے قسم کسی عام چیز کی نہیں کھائی جاتی ہے, اللہ تعالیٰ جس کا قسم کھا لے اس کا مقام, اس کا مرتبہ بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے. اللہ تعالیٰ نے کہا, والفجر وليال عشر, قسم ہے فجر کی. بعض علماء نے یہ بھی کہا ہے کہ یہاں فجر سے مراد یہ جو ابتدائی ایام ہوتے ہیں اس کی فجر مراد ہے, اور بعض نے کہا کہ یومن نار, بہرحال لیکن یہاں والفجر وليال عشر قسم ہے 10 راتوں کی. تو یہاں جو 10 راتیں ہیں وہ مراد ذی الحجہ کے 10 ایام کی راتیں ہیں. محترم سامعین اکرام, اندازہ کیجئے کہ جن راتوں کی, جن ایام کی قسم اللہ رب العالمین نے اٹھائی ہو, اور اس کے بعد اللہ رب العالمین آپ کو پیغام دینا کیا چاہ رہا ہے, یہ بتانا چاہ رہا ہے کہ راتیں اور یہ ایام جو ابھی انسان ابھی کل سے غالباً شروع ہونے والا ہے, یہ کوئی بہت معمولی نہیں ہے, اس کو ہلکے میں نہ لیا جائے, بلکہ اس کی عظمت اس قدر ہے کہ رمضان کے ایام پر بھی اس کو فضیلت دی گئی ہے, اس کا مقام و مرتبہ ہے. ما من ایام العمل الصالح, حدیث کے الفاظ ہیں کہ دنیا میں سال کے جتنے بھی دن ہوتے ہیں ان دنوں میں کیا گیا کوئی بھی عمل اللہ تعالیٰ کے نزدیک اتنا محبوب نہیں ہو سکتا جتنا ان 10 دنوں میں کیا گیا عمل محبوب ہوگا. اب اندازہ کریں کتنی زیادہ فضیلت ہے.
रमज़ान की रातों की बात नहीं कर रहा हूँ, जो 10 रातें हैं रमज़ान की, जो 10 रातें हैं अखीर की जिसमें शब कद्र होता है, उसकी अजमत इनकी 10 दिनों की, इन 10 दिनों की यानी जिलहिजा के इब्तदाई 10 दिनों की रातों से ज़्यादा अफजल है। लेकिन जहाँ दिन की बात होगी तो दिन के हिसाब से इसको यानी इस जिलहिजा के 10 दिनों को फोकियत हासिल होगी रमज़ान के बकिया अयाम पर। तो अंदाज़ा करें अल्लाह ताला ने इसकी कितनी बड़ी फजीलत बयान की है, इसका कितना बड़ा मकाम बयान किया है। और देखें इन्हीं अयाम के अंदर अल्लाह ताला ने दीन को मुकम्मल कर दिया है, दीन को मुकम्मल कर दिया है। ऐसे एक यहूदी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना में है, गालिबन हज़रत उमर इब्न ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला के पास एक यहूदी आया, कहा कि आपके कुरान पाक में एक ऐसी आयत नाजिल हुई है, अगर वो हमारे यहाँ नाजिल होती तो हम लोग उसको जश्न मनाते हैं और खुशियाँ मनाते हैं, खेल कूद करते हैं, इतनी अजीम आयत आपके यहाँ नाजिल हुई है। तो उन्होंने कहा कि कौन सी आयत है, तो बताया अल्यौम अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती व रज़ीतु लकुम अलइस्लाम दीना, कि आज के दिन इस दीन को मैंने आपके लिए मुकम्मल कर दिया है। अल्यौम अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती, और अपनी नियमतें मैंने आप पर पूरी कर दी, व रज़ीतु लकुम अलइस्लाम दीना, और मैं तुम्हारे इसी दीन इस्लाम से राज़ी और खुशी हूँ। तो अल्लाह ताला ने इन्हीं 10 दिनों यानी इन्हीं 10 अय्याम में, जिसे हम अरफा का दिन कहते हैं, अरफा के दिन अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस दीन को मुकम्मल कर दिया। भला बताइए इस दीन से बढ़कर के कोई अजीम नेमत हो सकती है, इस दीन से बढ़कर के कोई अजीम सआदत हो सकती है। तो अल्लाह ताला ने इस महीने की फजीलत ये भी है कि इस महीने में अल्लाह ताला ने दीन को मुकम्मल कर दिया है। फिर और भी देखें कि आइए इन 10 दिनों में एक दिन ऐसा भी है कि अगर उस दिन का अगर रोज़ा रख लिया जाए तो जानते क्या होगा, आपके 2 साल के गुनाह माफ़ कर दिए जाएंगे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया अरफा के रोज़े के बारे में, कहा युकफ़िरुस्सनतल माज़िया वल बाक़िया, कि अगर इंसान अरफा का रोज़ा रख लेता है तो उसके 2 साल के गुनाह माफ़ हो जाते हैं। एक तो आइंदा साल जो इंसान जीने वाला है, जिसको उसे हासिल होने वाला है, और एक वो साल जो गुज़र चुका है। लेकिन यहाँ वाज़ह रहे कि इससे मुराद इंसान के सगीरा गुनाह हैं, वो गुनाह जो बग़ैर तौबा के माफ़ हो जाते हैं उसको सगीरा कहा जाता है, यानी आमाल के नतीजे में, और वो गुनाह जो बग़ैर तौबा के माफ़ नहीं होते उन्हें कबीरा गुनाह कहा जाता है। तो यहाँ कबीरा गुनाह मुराद नहीं है, बल्कि इंसान के वो छोटे छोटे गुनाह जो भूल चुक की सूरत में जो इंसान किससे सादिर होते हैं और इंसान उसकी तरफ तवज्जो नहीं देता, वो सारे गुनाह माफ़ हो जाते हैं। तो अरफा का रोज़ा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और हमारी शरीयत ने आपके हक में मशरू करार दिया है कि अगर आप उस रोज़े को उस दिन रोज़ा रख ले गए तो आपको के 2 साल के गुनाह माफ़ कर दिए जाते हैं। फिर इन्हीं 10 दिनों में आप अंदाज़ा करें अल्लाह ताला ने मुसलमानों को और इसी तरीके से सारे लोगों को इस्तेहबाबी तौर पर इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि कुर्बानी वाजिब नहीं है, तो इस्तेहबाबी तौर पर अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि वो कुर्बानी करें। कुर्बानी का जो अजीम सानहा जो वाक़या पेश आया है इन्हीं अय्याम में आया है, तो इससे इसकी अज़मत और ज़्यादा बढ़ जाती है, इसका अंदाज़ा लगाएं मोहतरम सामईन इकराम। तो कुर्बानी या कितनी फजीलतें इकट्ठा हो गई, एक तो ये कि ये अय्याम दुनिया के यानी साल के सारे अय्याम पर भारी हैं अमल सवाले के अतबार से, फिर ये कि इन्हीं अय्याम में ये हुरमत के महीने से इसका ताल्लुक़ है, फिर इन्हीं अय्याम में कत्ल गारतगरी को हराम करार दी गया गया, फिर इन्हीं अय्याम में जुल्म को हराम करार दिया गया, फिर इन्हीं अय्याम में अल्लाह ताला ने अमल सालेह का दर्जा बढ़ा दिया और जितने भी मनहियात होते हैं बुराइयाँ होती हैं उनकी कबाहत को और ज़्यादा बढ़ा दिया, फिर इन्हीं अय्याम में अल्लाह ताला ने एक ऐसा रोज़ा मशरू किया जो उम्मत के हक़ में 2 साल के लिए मुफीद हैं, फिर इन्हीं अय्याम में अल्लाह ताला ने दीन को मुकम्मल किया, फिर इन्हीं अय्याम में अल्लाह ताला ने आप पर हज को फ़र्ज़ किया, फिर इन्हीं अय्याम में अल्लाह ताला ने एक दिन आपको ऐसा दिया इसमें आप जिसको अगर आप पा लें तो आपके 2 साल के गुनाह माफ़ हो सकते हैं, फिर इन्हीं अय्याम में एक अजीम शईरा जिसे हम और आप कुर्बानी के नाम से जानते हैं अल्लाह ताला ने उसको मशरू करार दिया। तो ज़रा अंदाज़ा कीजिए कितनी सारी फजीलतें इकट्ठा हो गई हैं। हाफिज़ इब्ने हजर रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं कि इन सारे ये जो 10 दिन हैं इसकी इन अय्याम की फजीलत क्यों है, इसकी एक वजह ये भी बताई कि इन अय्याम में सारे की सारी फजीलतें सारी की सारी इबादतें दुनिया भर की सब इकट्ठा हो जाती हैं। कैसे, आप देखें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अज़वाजुल मुतहरात में से कोई है,
तो वो रिवायत करती हैं, कहती हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन अय्याम में 9 दिन तक रोज़ा रखते थे। कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यसूमु ज़िलहिज्जा व यौम आशूरा व थलाथा अय्यामिन कुल शहरिन, कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़िलहिज्जा के 9 दिनों का रोज़ा रखते थे, इब्तदाई 9 दिन, और व यौम आशूरा और आशूरा का रोज़ा रखते थे, व थलाथा अय्यामिन मिन कुल शहरिन, और हर महीने के 3 दिन का रोज़ा रखते थे। बहरहाल तो यहाँ ये बताना ये मकसूद है कि इसमें रोज़ा भी आ गया, नमाज भी आ गया, हज भी आ गया, जिक्र अस्कार भी आ गया, इबादत, और इबादत की जितनी शक्लें हो सकती हैं अल्लाह ताला ने इन 10 दिनों में उन सब को जमा कर दिया है। मोहतरम सामिन इकराम, ज़रा अंदाज़ा करें। फिर ये कि मैंने एक बात ये भी बताई कि इस अय्याम में अल्लाह ताला ने कसरत से लोगों को इस बात का हुक्म दिया है कि वो जैसे ही इन अय्याम में दाखिल हों, ज़िलहिज्जा का चाँद नज़र आए, आप तकबीर पढ़ना शुरू कर दें, आप तस्बीह पढ़ना शुरू कर दें। अब्दुल्लाह इब्ने उमर और इसी तरीके से हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, ये इन लोगों के मुतालिक आता है कि ये लोग बाज़ारों में होते थे वहाँ भी तकबीर कह रहे हैं, मस्जिद में हैं वहाँ भी तकबीर कह रहे हैं, और चाहे जहाँ भी हैं, चाहे जिस हाल में भी हैं, वो तकबीर कह रहे हैं। तो उन्हें तकबीर कहना चाहिए, तकबीर का कसरत से अहतमाम करना चाहिए। और फिर ये कि, और एक तो ये बात हुई, ये उमूमी हुक्म है, फिर एक खसूसी हुक्म अल्लाह ताला ने कहा कुरान करीम में है, वज़कुरुल्लाह फ़ी अय्यामिन मादूदात, अल्लाह ताला ने कहा वज़कुरुल्लाह फ़ी अय्यामिन मादूदात, कि गिने चुने अय्याम में तुम अल्लाह का जिक्र किया करो। और उसके बाद है फ़मन तअज्जल फ़ी यौमैनि फ़ला इस्म अलैह वमन तअख्खर फ़ला इस्म अलैह, ये दोनों आयतों का टुकड़ा इस बात पर दलील है, ये बताती है कि ये जो आयत है ये अय्याम तशरीक से ताल्लुक़ है। इसका ताल्लुक़ किससे है? अय्याम तशरीक से है, यानी उन अय्याम से है जो कुर्बानी के अय्याम हैं। अय्याम तशरीक ये सारे के सारे कुर्बानी के अय्याम हैं, इसमें कोई शुबा नहीं है। और जिन लोगों ने इख्तलाफ किया है, जिन लोगों ने वो हदीस की तज़ीब की है, उनका मौक़िफ़ दुरुस्त नहीं है, सही यही है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का बिल्कुल सही असर है, वो कहते हैं कुल्लु अय्याम तशरीक ज़िबहुन, कि अय्याम तशरीक यानी तशरीक के जितने भी अय्याम हैं वो 3 दिन वो और यौमुन नहर का 1 दिन, ये तो 4 दिन कितने हैं, ये कुर्बानी के हैं। तो कुर्बानी के कितने दिन हो गए? 4 दिन के हो गए। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की ये मारूफ रिवायत है, और भी इसके अलावा मुतअद्दिद रिवायतें हैं, और वो सारी रिवायतें मिल करके सही के दर्जे तक पहुँच जाती हैं। तो मोहतरम सामिन इकराम, तो बहरहाल बताना ये था कि एक हुक्म यहाँ पर अल्लाह ताला ने उमूमी हुक्म दिया है कि आपको इन यानी एक ज़िलहिज्जा से लेकर के 10 दिन तक तो आपको तकबीर कहना है। फिर ये कि यौमुन नहर से लेकर के अय्याम तशरीक तक यानी उसके 3 दिन बाद तक आपको मगरिब के वक्त तक आपको तकबीर कहना है, उसका खुसूसी हुक्म है, उसकी दलील अल्लाह ताला की ये फरमान वज़कुरुल्लाह फ़ी अय्यामिन मादूदात। फिर अब आते हैं कुर्बानी की मशरूयत की तरफ। यहाँ कुर्बानी मशरू है, मैंने ये बताया पहले इशारा कर दिया था कि कुर्बानी मुस्तहब है। इसकी दलील क्या है? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि जब तुम में से कोई ज़िलहिज्जा का ये महीना पाए, वह अराद अन युज़हिया, और वो कुर्बानी करने का इरादा रखता हो, और बकिया रिवायत में है कुर्बानी करने का जिसमें हुक्म है जो भी है, लेकिन उन तमाम नसूस को इरादे से मुअल्लक़ किया गया है, यानी अल्लाह ताला ने यहाँ इरादे से मशरू किया, यानी इंसान अगर चाहे भी तो ना करे, कोई हरज की बात नहीं है। इसी तरीके से तो यहाँ अल्लाह रसूल ने कहा व अराद अन युज़हिया फला तअख़ुज़न्न मिन शिअरिही वला मिन अज़फ़ारिही, तो उसे चाहिए कि वो अपने बाल और नाखून को न काटे। तो वह अरादा अन युज़हिया ये टुकड़ा बताता है कि कुर्बानी ये उम्मत पर वाजिब नहीं है बल्कि उसके हक़ में मुस्तहब है। फिर ये कि कोई भी ऐसी दलील मौजूद नहीं है जो कुर्बानी के वजूब पर दलालत करती हो। उसके 3 शरायत हैं, मैं इसका ताल्लुक अगरचे उसूल फ़िक्स से है, मैं इशारा करता हूँ। सरीह दलील होनी चाहिए, एक तो दलील सही होनी चाहिए, दूसरी ये कि दलील सरीह होनी चाहिए, यानी अपने एक तो हदीस वो जो दलील है वो सही हो, दूसरी ये कि वो दलील सही होने के साथ सरीह हो। सरीह का मतलब ये है कि वो उस बात पर दलालत करे कि हाँ कुर्बानी वाजिब है। फिर तीसरी चीज़ ये कि असालिम मिनल मुआरिज, यानी ये कि वो किसी चीज़ से टकरा नहीं रही हो, यानी किसी और हदीस से टकरा नहीं रही हो। कभी कभार कोई हुक्म अल्लाह ताला ने दिया होता है तो अगर उस हुक्म के साथ कोई करीना पाया जाता है, जैसे मैंने अभी इरादे का जिक्र किया, अल्लाह ताला ने अल्लाह के रसूल ने इरादे का जिक्र किया है, तो इस इरादे के साथ यहाँ जाहिर इरादा या करीना पाया जा रहा है, इसका मतलब यह है कि कुर्बानी वजूब पर दलालत नहीं करती। असलन सही हुक्म यही है कि कुर्बानी जो है मुस्तहब है उम्मत के हक़ में, आज ज़्यादा सुन्नत मौक़द आप करार दे सकते हैं, कह सकते हैं बहरहाल, लेकिन कुर्बानी ये उम्मत पर
वाजिब नहीं है, वाजिब नहीं है। मैं बार बार इसलिए दोहरा रहा हूँ क्योंकि कोई भी, मैं फिर से कहता हूँ, सही सरीह असाली में अलमारिज दलील नहीं पाई जाती है। तो बहरहाल कुर्बानी ये उम्मत के हक़ में मुस्तहब है। अब मैं आता हूँ थोड़ा आगे की तरफ। बाज़ लोग कुर्बानी को लेकर के ये एतराज़ उठाते हैं, कहते हैं कि कुर्बानी क्यों कर रहे हैं, इतना पैसा खर्च करने के बजाय हम किसी गरीब को दे दें, किसी ज़रूरतमंद की ज़रूरत पूरी कर दें। तो ये एतराज़ बातिल है कई वजूह से और कई नाहियों से इसका जवाब दिया जा सकता है। मैं सिर्फ एक जवाब देना मुनासिब समझता हूँ, वो ये है कि अल्लाह ताला ने मुख्तलिफ़ इबादतों को के मुख्तलिफ़ अवकात मुकर्रर कर रखे हैं और जो वक्त मुकर्रर है उस वक्त वही इबादत मतलूब होती है। जैसे अभी भाई ने अज़ान दी, अज़ान हो रही थी और अज़ान के वक्त कोई कहे कि नहीं मुझे, मैं कुरान पढ़ना चाहता हूँ, तो उसके लिए क्या बेहतर होगा, अज़ान का जवाब देगा या कुरान पढ़ेगा? जी वो अज़ान का जवाब देगा, क्यों? इसलिए कि वो वक्त अज़ान का जवाब देने के लिए ज़्यादा बेहतर है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान पढ़ने पर नहीं उभारा है बल्कि अज़ान का जवाब देने पर उभारा है। तो ये उसूली ज़ाबते हैं, उसूली बातें हैं और फ़िक़ही बातें हैं, इसके मुतालिक दर्स होता है। बहरहाल अल्लाह ताला हम सबको तौफीक दे कि हम लोग दीन को उसूली अंदाज़ में सीखें, उसूली अंदाज़ में गुफ्तगू करें। बहरहाल तो बताना ये चाह रहा था कि अगर कोई हुक्म है, नहीं ये बात हो रही थी कि अल्लाह ताला ने एक वक्त मुकर्रर कर रखा है और उन औकात में वही इबादत मतलूब होती है, कोई दूसरी इबादत मतलूब नहीं है। आप सदका भी कर सकते हैं लेकिन सदके के लिए साल भर के औकात आपके लिए पड़े हुए हैं। और भी आप हैं, दो दो लाख के फ़ोन ख़रीद रहे हैं, डेढ़ डेढ़ लाख का फ़ोन खरीद रहे हैं, दस दस बीस बीस लाख की गाड़ी खरीद रहे हैं, इतना हाई फाई घर बनवा रहे हैं और इतना लग्जरियस ज़िंदगी जी रहे हैं, उसमें आपको ख्याल नहीं आता कि गरीबों का ख्याल नहीं आता, मिस्कीनों का ख्याल नहीं आता, ज़रूरतमंदों का ख्याल नहीं आता, सिर्फ यही आता है। फिर इसके फ़वाद भी आप देखें कि जो कुर्बानी, ये जो जानवर जो हम लोग हम और आप कुर्बानी की शक्ल में ख़रीदते हैं, इससे बहुत सारे लोगों का जो जानवर पालते हैं उनका घर चलता है, जो चमड़े का कारोबार करते हैं उनका कारोबार होता है, उनको रोज़ी रोटी मिलती है। फिर ये कि साल भर जो मतवस्सित या जो है लोअर क्लास फैमिली से ताल्लुक़ रखते हैं उनको साल भर जिनको बकरे का गोश्त नसीब नहीं होता है, जो मामूली जो है वो अपनी रोज़ी रोटी के लिए वो बहुत मुश्किल कोशिश कर पाते हैं, कुछ इकट्ठा कर पाते हैं, उनको गोश्त खाने को मिल जाता है। तो ज़रा अंदाज़ा करें। और फिर ये कि बहुत सारे लोग शहरों में तो इन जानवरों की पत्तियां बेच बेच करके, जानवरों की पत्तियां जो खिलाने के लिए आती हैं, पत्तियां बेच बेच करके वो कमा लेते हैं। तो यहाँ रोज़गार के फराहम के असबाब भी हैं। फिर ये कि लोगों का भला भी हो रहा है, कई जावियों से लोगों का फ़ायदा हो रहा है, कारोबार को बढ़ावा हो रहा है। तो ज़रा अंदाज़ा करें कितने फ़वाद हैं। तो ऐसे ही नहीं है कि शरीयत ने किसी को अलल इतलाक ऐसे थोप दिया है और ये कर रहा है। आपको सदका करना है, आप करें, शौक़ से करें और साल भर करें, इन्हीं औकात में क्यों आता है? फिर ये कि आप बताएं, ईद के अय्याम में लोग लाखों रुपया खर्च कर डालते हैं कपड़े ख़रीदने में, सैंडल्स या जो भी अपने आराम आशाइश के लिए, खाने पीने की अशिया में, वहाँ नहीं याद आता है। शादी ब्याह के मौके पर कितने पैसे खर्च किए जाते हैं, उस वक्त याद नहीं आता है। जहेज़ के मौके पर कितनी सारी चीज़ें खर्च की जाती हैं, उस वक्त याद नहीं आता है। सारा ले दे करके कुर्बानी ही नज़र आता है। हाँ बताओ, अब ये 5-6-7 हज़ार का बकरा, उसमें क्या हासिल होगा, क्या भला हो जाएगा? हालांकि उसके बिलमुकाबिल हम लोग जो अपनी ज़ाती ज़िंदगी पर जो खर्च करते हैं वो लाखों और करोड़ों में होते हैं। तो अंदाज़ा करना चाहिए, ये मुल्हिदीन के ये फ़िक्र और ये सोच, ये जाविया, ये किसी भी नाहिये से सही नहीं है, दुरुस्त नहीं है। बल्कि आप अगर कोई सऊदी अरब किसी को जाना हुआ, अगर हुआ हो और जो हज करने गया हो, वहाँ वो देखेगा, वहाँ पर बाकायदा स्लॉटर हाउस होता है और वहाँ पर जो कुर्बानी के जानवर होते हैं ख़ासतौर से हज के अय्याम में, उन सारे गोश्त को इकट्ठा किया जाता है और उन ममालिक में भेजा जाता है जहाँ पर बहुत मामूली खाने पीने की भी वो किल्लत होती है। वहाँ तकरीबन रिपोर्ट के मुताबिक, जो WHO की रिपोर्ट के मुताबिक, साल में पूरे अगर वो उन सारे ममालिक का अंदाज़ा लगाया जाए, 2-2 करोड़ बच्चे मर जाते हैं, 2-2 करोड़ बच्चे मर जाते हैं उन इलाके में। बताओ जहाँ खाने पीने की चीज़ें मैसर ना हो, वहाँ गोश्त भेज दिया जाए, वो लोग कितना खुश होंगे। फिर एक और जाविया आप रखें, दुनिया के बहुत सारे ममालिक ऐसे हैं जो पथरीले हैं या रेतीले हैं या बर्फीले हैं, वहाँ पर ये घास फूस नहीं उगता है, तो वहाँ की ज़िंदगी तो जानवरों पर ही डिपेंड है ना, वो लोग क्या करेंगे? तो ये दुनिया का निज़ाम है। और वो कहते हैं, अब फिर एक नुक्ता ये भी पेश करते हैं कि ये जानवरों पर जुल्म है, ज़्यादती है। बहरहाल इसका ये भी कहा जा सकता है, तब तो मतलब उस पर जुल्म है, ज़्यादती है, तो उस पर बोझ भी ना लादा जाए, उस पर सवार भी ना होया जाए। बहुत सारी चीज़ें हैं, अगर कोई शख्स
جانوروں کے متعلق شریعت کے احکام کو پڑھے گا اور ان تمام احادیث کو اکٹھا کرے گا تو سمجھ میں آ جائے گا کہ اس کی کتنی بڑی فضیلت ہے اور اسلام نے اس جانب کتنا توجہ دیا ہے۔ تو یہ دنیا کا نظام ہے، ایک سسٹم ہے، لوگ اس سے جڑے ہوئے ہیں۔ اس پر قربانی پر اعتراض کرنا یا اس طریقے کی یا گوشت خوری پر اعتراض کرنا در حقیقت نظام فطرت پر اعتراض کرنا ہے، دنیا کے نظام کو درہم برہم کرنے والی بات ہوگی۔ تو یہ صحیح نہیں ہے، درست نہیں ہے۔ اور وقت زیادہ ہو گیا، میں معافی چاہتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا رب العالمین ہم تمام مسلمانوں کو صحیح عمل اور صحیح دین کی سمجھ کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔ ان الحمد للہ نحمده ونستعینه، اعوذ باللہ من شرور انفسنا وسیئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله، اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار۔ یہاں ایک بات میں آپ لوگوں کے سامنے ذکر کر دینا مناسب سمجھتا ہوں، وہ یہ کہ ان اوقات اور ان مناسبات سے متعلق جو احکام ہوتے ہیں، چاہے روزے کا مہینہ چل رہا ہو، چاہے ذلحجہ کا مہینہ چل رہا ہو، چاہے شوال کا مہینہ چل رہا ہو، ان کے متعلق آپ کو جو کچھ بھی معلومات ہے، ایک تو یہ کہ کوشش یہ کرنی چاہیے کہ انسان ان معلومات کو حاصل کرے، دوسرا یہ کہ ان کا تذکرہ عام ہو، گھروں میں ہیں، محفلوں میں ہیں، چاہے جہاں بھی ہوں اس کا ذکر کریں۔ کیونکہ ہر بار یہ جب اس طریقے کے مواقع آتے ہیں تو خاص طور سے جو علماء ہوتے ہیں، خطبہ ہوتے ہیں، ان کو یاد دلانا پڑتا ہے۔ تو ایسا نہیں، آپ کے ذہن میں بھی باتیں رہنی چاہیے، آپ اپنا یہ مزاج بنائیے کہ نہیں ہم دین کو سیکھ رہے ہیں اور اس کا تذکرہ کیجئے، تاکہ ہر خاص اور عام کے اندر اس کے احکام مسائل جو عام مسائل ہیں وہ ان کو معلوم ہو جائیں، اس پر بھی ہماری توجہ ہونی چاہیے۔ اور دوسری بات یہ کہنی ہے کہ یہ مسجد آپ اللہ کا گھر ہے اور اس کے جو چلانے والے ہیں وہ بہت ہی خوش نصیب ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو یہ ذمہ داری سونپی ہے، اور آپ لوگ یہاں شریک ہوئے ہیں، اور آپ لوگوں سے یہ درخواست کی جاتی ہے کہ جتنا زیادہ ہو سکے اس مسجد کا تعاون کریں، اللہ کے گھر کا خیال کریں، اللہ تعالیٰ آپ کے لیے انشاءاللہ بہترین بدلہ تیار کرے گا۔ امین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔